व्यूअर्स, दिस इज विभू दत्त फ्रॉम साउथ टेक्नो गाइड। आज के ये वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ डीवीडी ड्राइव बे का अनबॉक्सिंग एंड इंस्टॉलेशन। तो पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि डीवीडी ड्राइव बे होता क्या है। जैसे कि आपका लैपटॉप में अगर एक डीवीडी ड्राइव का स्लॉट है या डीवीडी ड्राइव है तो उसको आप निकाल सकते हैं और ये डीवीडी ड्राइव पे लगा सकते हैं। तो ये डीवीडी ड्राइव बे के अंदर आप एक हार्ड डिस्क हुआ या एसएसडी वगैरह लगा सकते हैं। तो जैसे आज के डेट में डीवीडी ड्राइव का यूज जो है वो लगभग 0 हो गया है, सब कुछ हमारा यूएसबी पोर्ट में हो जाता है। तो अगर आपका लैपटॉप में एक डीवीडी ड्राइव है तो उसको आप निकाल सकते हैं और ये डीवीडी ड्राइव बे के अंदर आप एक एसएसडी हुआ या एक हार्ड डिस्क हुआ लगा के आप यूज कर सकते हैं। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि ये डीवीडी ड्राइव बे लगाने से फायदा क्या है। तो इसका 2 ही फायदा है। अगर आपका लैपटॉप एसएसडी सपोर्ट करता है या आपका लैपटॉप में SATA 3 का पोर्ट है तो उसमें आप एक एसएसडी लगा सकते हैं और आपका जो हार्ड डिस्क रहता है और वो हार्ड डिस्क को निकाल के आप डीवीडी ड्राइव बे में लगा सकते हैं। मीन्स आपका लैपटॉप जो है उसका ओएस और एप्लीकेशन वगैरह एसएसडी में रहेगा तो आपका लैपटॉप काफी फास्ट चलेगा और आपका जो पुराना हार्ड डिस्क है उसको आप एक सेकेंड ड्राइव टाइप का यूज कर सकते हैं। और सेकेंड फायदा ये है कि अगर आपको ज्यादा मेमोरी चाहिए, जैसे कि आपका लैपटॉप में 2 TB का हार्ड डिस्क लगा है फिर भी आपको मेमोरी कम पड़ रहा है तो आप एक डीवीडी ड्राइव बे लगा के उसमें भी एक हार्ड डिस्क लगा सकते हैं और आपका मेमोरी जो है उसको ज्यादा बढ़ा सकते हैं। तो एक डीवीडी ड्राइव बे खरीदने से पहले एक चीज के ऊपर आपको ध्यान देना जरूरी है, क्योंकि डीवीडी ड्राइव बे जो रहता है वो 2 साइज में आता है। एक आता है 9.5 mm का और दूसरा आता है 12.7 mm का। तो पहले आप आपका लैपटॉप का डीवीडी ड्राइव का साइज मेजर कर लीजिए। तो उसके लिए आपको आपका लैपटॉप का मॉडल नंबर विथ डीवीडी ड्राइव वो सर्च करना पड़ेगा इंटरनेट में। तो वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि आपका लैपटॉप में 9.5 mm का डीवीडी ड्राइव है या 12.7 mm का डीवीडी ड्राइव है। वो कंफर्म करने के बाद आप परचेस करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो अभी चलिए देखते हैं उसका अनबॉक्सिंग एंड इंस्टॉलेशन। अगर आप हमारा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो नीचे एक सब्सक्राइब का बटन है, वहाँ पे क्लिक कीजिए और हमारा चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए और ये बिल्कुल फ्री है। और बाजू में एक बेल का आइकन है, वहाँ पे भी क्लिक कर दीजिए तो हमारा जो भी नया वीडियो आएगा आप तक तुरंत पहुंच जाएगा। तो ये है हमारा हार्ड डिस्क कैंडी या ऑप्टिकल बे का कोरियर बॉक्स पैक। इसको मैं ओपन कर देता हूं। तो ये आपका जो डीवीडी ड्राइव रहता है सेम टू सेम है ये। तो यहाँ पे लिखा गया है सेकेंड बे HDD SSD हार्ड डिस्क कैंडी और ये साइड में उसका इंस्टॉलेशन का प्रोसीजर दिया गया है, आप कैसे उसको इंस्टॉल करेंगे। तो हम इसको ओपन कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो स्लॉट दिया गया है सेम आपका हार्ड डिस्क जैसा स्लॉट है और सामने की तरफ आपका मदरबोर्ड में जो लगेगा सेम टू सेम स्लॉट है। तो यहाँ पे एक स्क्रू ड्राइवर मिलता है, यहाँ पे स्क्रू वगैरह टाइट करने के लिए हार्ड डिस्क या SSD को। तो अभी मेरे पास सैमसंग का एक SSD है तो मैं इसको यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ। तो देखिए ये है हमारा SSD। तो इसको जो पिन रहता है ये डाउन साइड रहेगा और यहाँ पे ऐसे ये रहेगा। उससे पहले ये स्क्रू को थोड़ा लूज करना पड़ेगा। एक बार ये फिट हो जाए फिर ये स्क्रू को टाइट करना पड़ता है। यहाँ पे देखिए ये स्क्रू जो है बाहर आ गया तो ये अभी इजीली इसमें जाएगा। एक बार ये लग गया तो इसको यहाँ पे ऐसे प्रेस कर देना है जैसे ये परफेक्टली वहां पे फिट हो जाए। तो देखिए ये अभी परफेक्टली फिट हो गया। उसके बाद उसका मेजरमेंट में ये स्क्रू दिया गया है। तो उसके बाद ये स्क्रू को आप टाइट कर दीजिए तो आपका हार्ड डिस्क हुआ या SSD हुआ ये पूरा फिट हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये निकलेगा नहीं, ये एकदम टाइट हो गया। और यहाँ पे आपका ये फ्रेम दिया गया है, इसको निकाल के आपका लैपटॉप का जैसे रहेगा फ्रेम उस टाइप का वहां पे इंस्टॉल करना है। तो मैं अभी दिखाता हूँ ये लैपटॉप में कैसे इंस्टॉल होता है। तो ये है हमारा लैपटॉप और यहाँ पे उसका जो CD ड्राइव है उसको हम रिप्लेस करके ये कैंडी लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं उसका जो स्क्रू रहता है इसको पहले निकाल देता हूँ। तो ध्यान रखें ये प्रोसेस करने से पहले आपका लैपटॉप को आप शट डाउन कर दीजिए। तो ये स्क्रू निकल जाने के बाद हम ये जो ऑप्टिकल ड्राइव है इसको हम निकाल लेते हैं। तो देखिए ये दोनों सेम टू सेम है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं चारों एंगल से ये सेम टू सेम है। तो हमको पहले इसको निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे उसका स्क्रू जो है मैं इधर रखता हूँ, और आपका लैपटॉप का भी जो स्क्रू रहता है उसको भी आपको संभाल के रखना पड़ेगा, नहीं तो किधर वो गुम होने का चांसेस है। तो सेम टू सेम यहाँ भी प्रोविजन है। तो आप यहाँ पे ये देखिए, ये एक ऊपर आया है तो ये साइड में रहेगा, और दूसरा जगह में जो स्क्रू है उसको टाइट करना पड़ेगा। तो देखिए ये स्ट्रॉन्ग हो गया। तो ये स्ट्रॉन्ग हो गया। अभी हमारा लैपटॉप का जो ये हिस्सा है इसको निकाल के यहाँ पे लगाना पड़ेगा। यहाँ पे ऑलरेडी कुछ लगा गया है, उसको हम निकाल लेते हैं। तो इसको मैं यहाँ पे निकाल दिया, और हमारा जो लैपटॉप का ऑप्टिकल ड्राइव है उसका वो लगाना है इधर हमको। तो यहाँ पे पहले चेक कर लीजिए ये कहाँ पे कैसे लगा है। तो देखिए ये सिंपल यहाँ पे लगा गया था। तो ये देखिए मैं निकाल दिया, और उसको यहाँ पे लगाना है। तो देखिए ये सिंपल फिट हो गया। तो अभी हम इसको यहाँ पे लगा देते हैं। जैसे यहाँ पे मेरे को थोड़ा बहुत दिक्कत हो रहा है, मगर ये इजीली अंदर चला जाएगा। देखिए ये अंदर चला गया। तो उसके बाद आप जो स्क्रू था यहाँ पे, इसको यहाँ पे स्क्रू को टाइट कर दीजिए। तो अभी स्क्रू भी टाइट हो गया। तो मैं अभी लैपटॉप को बूट करता हूं और आपको दिखाता हूं जो हम SSD लगाए थे वो डिटेक्ट हो रहा है कि नहीं। तो मैं यहाँ पे लैपटॉप को बूट करता हूं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो DVD कैंडी में हम SSD डाल दिए हैं। तो यहाँ पे माई कंप्यूटर में मैं जाता हूँ, तो यहाँ पे देखिए ये शो नहीं कर रहा है, ओनली हार्ड डिस्क शो कर रहा है। तो उसके लिए हमको माई PC में जाना पड़ेगा, यहाँ पे डिवाइस मैनेजर में जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे स्टोरेज में जाएंगे तो ऑन फॉर्मेट हमको दिखाई देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 232.89 GB जो है ऑन एलोकेटेड स्पेस दिखा रहा है। तो यहाँ पे हम इसको न्यू वॉल्यूम क्रिएट कर देते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट, यहाँ पे फिनिश। तो यहाँ पे देखिए ये अभी पार्टीशन हो गया। तो यहाँ पे फिर से हम जाते हैं माई PC में। देखिए ये हमारा SSD जो है यहाँ पे ये शो कर दिया। तो आप इस एरिया में आपका लैपटॉप में DVD कैंडी लगा के आप 2 हार्ड डिस्क या 2 SSD या 1 हार्ड डिस्क 1 SSD लगा सकते हैं। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक मेरा चैनल देखते रहिए। साहू टेक्नो गाइड। आपका दिन शुभ।